अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, जो परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर करे और हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन। आज मैं बनाऊंगी चिकन पटाखा। ये बहुत ही मज़े का बनता है। तो उसके लिए सबसे पहले ये ड्राई मसाले हैं, इनको हम सूखे मसाले इनको हम ड्राई रोस्ट करके ठंडा कर इसको पीस लेंगे। फिर हम आगे दूसरा मैरिनेशन करेंगे। तो उसके लिए मैंने लिया है, मैं आपको सब दिखाती हूँ। धनिया, सौंफ, ज़ीरा, गरम मसाला, मैं आपको बताती हूँ क्या क्या चाहिए। तो उसके लिए मुझे लेना है 1 टीस्पून धनिया, हाफ़ टी स्पून सौंफ और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, एक तेज़पात, एक बड़ी इलायची और 3 हरी वाली इलायची, छोटी वाली इलायची इसे कहते हैं ना। ये एक बड़ी इलायची, 3 हरी इलायची और ये 4 छोटे छोटे टुकड़े बादियान के फूल है, 2 लौंग है और 2 दालचीनी है। इन सब को मैं फ्राई पैन में हल्का सा ड्राई रोस्ट करूँगी और उसको ठंडा करके फिर मैं उसको मिक्सर में पीसूँगी। बिल्कुल उसका फ़ाइन पाउडर बनाऊँगी मैं। ये देखिए, मैं इसको फ्राई पैन में डाल के हल्का इसको रोस्ट करना है, इसको जलाना नहीं है। इसको रोस्ट करके इसको पीस कर फिर मैं पाउडर बना के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने पाउडर बना लिया है, बिल्कुल फ़ाइन पाउडर है। ये देखिए आप लोग, बिल्कुल फ़ाइन पाउडर है, ये मैंने बनाया है। अब मैं इसमें ये 250 ग्राम जितना चिकन है। अब इसमें मैं सारे मसालों का मैरिनेशन करूँगी, फिर मैं आपको बताऊँगी। ये 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च है, क्वार्टर टीस्पून हल्दी है, क्वार्टर टीस्पून काली मिर्च है और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च तेज़ वाली है और जायफल और जावित्री का पाउडर भी क्वार्टर टीस्पून है। 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट है और एक लेमन में इसमें डालूँगी, ठीक है। और ये वाला जो कप ये आपको मेजर दिखा रही हूँ, इससे मैं 1 कप लूँगी दही। ये 1/4 कप है दही, वो मैं डालूँगी इसमें। अब मैं इसको लेमन को इसमें डालूँगी, नीचे स्क्वीज़ कर दूँगी। ये पूरा 1 लेमन में डालूँगी क्योंकि ये 250 ग्राम जितना चिकन है। अब इसके बाद मैं इसमें डालूँगी 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, बस 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। और जो मैंने आपको नाप दिखाया था 1/4 कप, वो मैं डालूँगी दही। बिल्कुल पानी वाला दही नहीं लेना है, बिल्कुल हमको थिक दही लेना है। मतलब पानी वाला लेंगे तो फिर वो सुबह तक, क्योंकि मैं इसको ओवरनाइट मैरिनेट करूँगी तो वो फिर वो पानी जगह। देखो मैं कितना थिक दही लिया, ऐसा थिक दही लेना है। और फिर जो मैंने सारे मसाले आपको दिखाए हैं ये सब इसमें डालना है। नमक आपको अपने हिस्बे मुताबिक लेना है, जितना आप तेज़ या खाते हैं, नमक ज़्यादा खाते उतना। और पिंच मतलब बिल्कुल चुटकी भर है ना, आपको रेड फूड कलर लेना है। अगर आप डालना चाहे तो आपकी अपनी चॉइस है, नहीं तो कोई बात नहीं। इन सबको मैं डालूँगी, सारे मसाले जो मैंने आपको दिखाए थे वो। और ये वाला जो मैंने मसाला बस पीसा था ना, ये मसाला मैं ये 2 टीस्पून डालूँगी, 1 और ये 2। इन सब को मैं खूब अच्छे से मिक्स करूँगी। आप लोग चाहे तो इसमें नमक चेक कर सकते हैं और मिर्च, अगर आपको नमक और मिर्च ज़्यादा चाहिए तो आप कर सकते हैं, क्योंकि आगे वाले स्टेज में मैं इसमें थोड़ी सी ग्रीन चिली भी डालूँगी। तो इसलिए आप अपने हिसाब से देख कर डालें कि जितना आप तेज़ खाते हैं या नमक आप लोग ज़्यादा खाते हैं, आप उसके मुताबिक इसमें ये चीज़ें डालें। इसको बहुत अच्छे से मैरिनेट करूँगी मैं और इसको मैं ओवरनाइट मैरिनेट करके फ्रिज में रखूँगी। फिर इंशाल्लाह मैं इसको नेक्स्ट डे बनाऊँगी। और ये जो बचा हुआ मसाला मैंने आपको दिखाया है, इसको ये इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम यूज़ हो जाएगा। मतलब ये इतना है, नेक्स्ट टाइम में मैं अगर 250 ग्राम चिकन बनाऊँगी तो उसमें ये वाला मसाला आराम से मुझे हो जाएगा। आप लोग भी कभी भी कोई भी किस्म का चिकन बनाए ना, तो उसको मैरिनेट करके बनाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा बनेगा। ये देखिए, मैं ये मैरिनेट हो गया है
अब इसको मैं ओवरनाइट रख दूँगी। ये देखिए, इसको मैंने फ्रिज में से निकाल लिया। ये ओवरनाइट इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था मैरिनेट करके। अब इसको हम पकाएंगे। पकाने के लिए ये मैंने 1 चम्मच ऑयल लिया है। अब अगर आपको चाहिए तो आप ऑयल ज़्यादा भी ले सकते हैं, आपकी अपनी चॉइस है। उसके बाद में मैंने लिया ये कड़ी पत्ता। ये मेरा फ्रिज का है, अगर आपके पास फ्रेश हो तो बहुत और भी अच्छी बात है। उसके बाद में मैंने ये लहसुन लिया है। ये लहसुन की 4 कली लेके इसको लंबे लंबे मैंने जूलियन कट में कट कर लिया है इस तरीके से। और ये मैंने ली है 2 ग्रीन चिली। और ये तो चिकन आपको पता ही है। और ये 3 टीस्पून, हाँ 3 टीस्पून ये है टोमेटो केचप। नॉर्मल जो हम केचप खाते हैं वही है। ये मैं बाद में डालूँगी, चिकन पूरा बनने के बाद में। पहले हम तेल गरम करके कड़ी पत्ते डालेंगे। कड़ी पत्ता हल्का सा सौते करेंगे। उसके बाद में फिर मैं ये लहसुन डाल दूँगी। जब कड़ी पत्ता अच्छे से थोड़ा सा सौते हो जाएगा, उसका अरोमा निकल के आ जाएगा, तो फिर मैं इसमें ये लहसुन जो है इसको डाल के फ्राई करूँगी। लहसुन को हमको एकदम पकाना नहीं है, उसको एकदम लाल नहीं करना है, बस हल्का हल्का रखना है। अब देखिए, ये मैं लहसुन इसमें डालूँगी। लहसुन को मैं 1-2 मिनट फ्राई करके फिर इसमें मैं ये जो हरी मिर्च को आपको दिखाई थी ना, 3 नहीं थी, सॉरी 2 थी। 2 हरी मिर्च को मैंने कट कर लिया था। एक हरी मिर्च में मैंने बीच में से स्लिट करके एक में 2 कर लिए थे। अगर आप लोग को हरी मिर्ची और ज़्यादा चाहिए, आप लोग अगर तेज़ खाते हैं तो आप अपने हिसाब से डालें, क्योंकि हमने इसमें रेड चिली पाउडर भी डाले हैं, तो उस हिसाब से आप अपने हिसाब से तेज़ रखें जितना आप खाते हैं। हम तेज़ थोड़ा कम खाते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा ऐसा रखा है, ठीक है। आप लोग अगर ज़्यादा खाते हैं तो आप ज़्यादा रखें, आपकी अपनी चॉइस है, कोई ऐसा वो नहीं। अब इसमें मैं डालूँगी हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने टाइम ज़रा आप अपना एहतियात रखें, क्योंकि हरी मिर्च बहुत जल्दी होती है ना, इसलिए। हरी मिर्च जब हल्की सी वो हो जाएगी, हल्की सी फ्राई हो जाएगी, तो ये जो मैरिनेट किया हुआ चिकन है, ये पूरा चिकन में धीरे धीरे इसमें डाल दिए। और गैस में स्लो रखूँगी, क्योंकि इसमें दही है ना, तो दही अगर कभी भी हम गैस फास्ट रख के दही डालेंगे तो दही फ़ौरन तेल में जाने के बाद फट जाती है। तो इसलिए आप कभी भी कोई भी खाना बनाएं, अगर आप उसमें दही डालना चाहते हैं तो गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दही डालें, तो वो दही का सही रंग रहेगा। ना तो आपका सालन है ना फटा फटा लगेगा। दही का सब जब फटने के बाद ख़राब होती है तो कैसी लगती है, वैसा हो जाएगा। ये देखिए, इसको मैं अच्छे से मैरिनेट कर लूँगी, खूब अच्छे से, सॉरी मैरिनेट बोली, खूब अच्छे से मैं इसको भूनूँगी। और उसको मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे 20 मिनट्स के लिए पकने रखूँगी। जब चिकन पक जाएगा तो फिर हम इंशाल्लाह इसमें ये केचप डालेंगे। आप इसमें अपना नमक चेक कर लीजिएगा, आपको जितना चाहिए। हम नमक थोड़ा कम खाते, इसलिए मैंने कम रखा है। और फिर ये टमाटो केचप में भी थोड़ा सा सॉल्ट होता है ना, इस वजह से। इसको मैं अच्छे से भूनने के बाद इसको लो टू मीडियम पे रख के 20 मिनट्स पकाऊंगी। फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। ये 20 मिनट्स हो चुके हैं, चिकन बहुत अच्छी तरह पक चुका है। अब मैं इसके अंदर 3 टेबल स्पून केचप डालूँगी और फिर इसको मैं 2 या 3 मिनट पका के गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूँगी।
ये मैंने मिक्स किया है, लेकिन मुझे इसमें थोड़ा सा केचप कम लग रहा है। मैं हाफ़ टी स्पून ज़रा सी केचप इसमें और डाल के इसको मिक्स करूँगी और 2 या 3 मिनट बस पकाऊंगी। पहले मैंने 3 टीस्पून डाला था ना, अब मैं थोड़ा सा और डालूँगी क्योंकि मुझे ज़रा सा कम लगा। वैसे भी इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है क्योंकि ये स्टार्टर्स के तौर पर खाया जाता है, तो ये थोड़ा सा ऐसा ही रहता है, इसमें ग्रेवी नहीं होती। लेकिन मुझे थोड़ा सी कम लगा तो मैंने और डाल दिया। ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छे से पक के तैयार हो गया है। इसको आप है ना स्प्रिंग ऑनियन से गार्निश कर लें। अगर आपके पास स्प्रिंग ऑनियन नहीं है तो आप हरा धनिया डाल दीजिए। मैं हरा धनिया डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास हरी प्याज की पत्ती जो किसे बोलते हैं ना, वो नहीं है, तो मैं ये डाल रही हूँ। अगर आपके पास स्प्रिंग ऑनियन है तो आप वही डालें। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा हो गया। अब मैं आपको इसकी डिश आउट करके फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। आप यकीन करें इतना मज़े का बनाता है। काशिफ़ को वैसे ना चिकन की ग्रेवी पसंद नहीं आती, लेकिन ये उनको इतना पसंद आया। आप लोग भी ट्राई करें। तो ये देखिए ये हमारा चिकन पटाखा तैयार है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें, आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।